जेठालाल अब जेठिया नहीं नेताजी बन गया है और पावर आते ही उसने अपनों को कुचल दिया। जेठालाल एमएलए इलेक्शन जीत गया पर इंसानियत हार गया। कुर्सी मिलते ही उसका दिमाग खराब हो गया। सबसे पहले उसने नट्टू काका को ऑफिस से धक्के मारकर निकाला, पर हद तब पार हुई जब उसने अब्दुल की दुकान पर बुलडोजर चलवा दिया। अब्दुल रोता रहा, सेठ जी हम दोस्त हैं। पर जेठालाल ने कहा दोस्ती साइड में रख, रोड बड़ा करना है। सोडा शॉप टूट गई और साथ में गोकुल धाम का दिल भी टूट गया। ये देखकर बापूजी ने वो किया जो किसी ने सोचा नहीं था। उन्होंने अपने ही बेटे के खिलाफ भूख हड़ताल शुरू कर दी। बापूजी ने कहा मैंने नेता पैदा नहीं किया था। क्या सत्ता खून के रिश्ते से बड़ी होती है?